रमजान मुबारक रमजान मुबारक نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم فقال تعالى في مقام آخر ورفعنا لك ذكرك فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما أو كما قال عليه الصلاة والسلام درود شریف پڑھیں اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم گزشتہ درس میں یہاں تک بات بیان ہوئی تھی کہ اسلام لانے والے جو چند شروع کے صحابہ تھے ان صحابہ کی زندگی کے بارے میں کچھ بیان ہوا اور میں نے بتایا تھا کہ اسلام لانے والوں میں چند اور نام ہیں شروع کے جو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے دوست تھے ان شروع کے صحابہ کی زندگی کو پڑھنا اور ان کے بارے میں جاننا اس لیے بھی ضروری ہے کہ قرآن مجید نے ان صحابہ کو والسابقون الاولون کہا کہ یہ پہلے سبقت کرنے والے تھے اور یہ حضور علیہ السلام کے ساتھ اس وقت آپ پر ایمان لائے جب آپ کو کوئی نبی نہیں مانتا تھا اور اس لیے بھی ان کا جاننا ضروری ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 صحابہ کو اس دنیا میں جنت کی بشارت دی اور ابھی جن صحابہ کا ہم ذکر کریں گے وہ انہی میں سے ہیں اور تمام محدثین کی رائے اور تمام محدثین کے نزدیک یہ روایت بالکل صحیح ہے کہ حضور نے ان 10 صحابہ کو اس دنیا میں جنت کی بشارت دی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سیدنا علی المرتضی رضی اللہ عنہ سیدنا طلحہ ابن عبید اللہ رضی اللہ عنہ سیدنا زبیر ابن العوام رضی اللہ عنہ سیدنا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ سیدنا سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ حضرت سیدنا سعید ابن زید رضی اللہ عنہ اور آخری 10 نمبر پر سیدنا ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ تو چونکہ قرآن نے ان کا تذکرہ خصوصیت کے ساتھ کیا اور پھر احادیث میں بھی ان کا تذکرہ خصوصیت کے ساتھ آیا اس لیے ان صحابہ کے بارے میں جاننا ہم سب کے لیے ضروری ہے میں نے 4 صحابہ کا ذکر کیا تھا جو شروع میں ایمان لائے 4 کا ذکر بیان ہو چکا تھا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سیدنا خدیجہ رضی اللہ عنہ اور سیدنا زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ اور سیدنا علی المرتضی رضی اللہ عنہ ان 4 کے ایمان لانے کے واقعے کو بھی بیان کیا گیا 5 نمبر کے صحابی کون ہیں کہ جو ایمان لائے اس بارے میں 2 قسم کی رائے ہے چند علماء کی رائے یہ ہے کہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ ہے لیکن اکثر علماء کی جو رائے ہے وہ ہے کہ 5 نمبر پر ایمان لانے والے صحابی وہ حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالی عنہ ہے یہ زبیر ابن عوام کون ہے آپ میں سے کئی لوگ ان کے بارے میں جانتے نہیں ہوں گے جو مشہور 4 صحابہ ہیں اس کے بارے میں جانتے ہیں
ये हज़रत सैदना ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु, ये हुज़ूर अलैहिम सलाम की जो पुप्पी है हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाहु अन्हा, ये उनके बेटे हैं, ये उनके बेटे हैं, हज़रत सफ़िया के बेटे हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु। और इनका असल नाम ज़ुबैर इब्न अव्वाम इब्न खुवैलिद, और यह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा के भतीजे हैं, इसलिए कि खुवैलिद हज़रत खदीजा के वालिद थे और हज़रत सैयदना अव्वाम ये खदीजा के भाई थे। तो अव्वाम के बेटे ये ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु हैं। इस सहाबी की बड़ी खसूसियत है, इस सहाबी के खसूसियत में से खसूसियत ये है कि हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु के ये दामाद भी है। याद रखिए सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की तीन बेटियाँ थीं। पहले नंबर की बेटी का नाम हज़रत असमा, दूसरे नंबर की बेटी का नाम हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, और तीसरे नंबर की बेटी का नाम उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाहु अन्हा। पहले नंबर की बेटी उनसे शादी किसकी हुई? हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की हुई। और याद रखिए जब मुसलमान हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो यहूदियों ने कहना शुरू कर दिया, चूँकि कई अरसा गुज़रा था किसी के घर में नरीना औलाद नहीं हो रही थी, यहूदियों ने कहना शुरू कर दिया कि हमने ऐसा जादू मुसलमानों पे कर दिया है कि इनके घरों में नरीना औलाद हो ही नहीं सकती। तो चुनाचे थोड़ा सा अरसा गुज़रा तो हज़रत ज़ुबैर इब्ने अव्वाम रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु के घर में लड़के की विलादत हुई, जिसका नाम अब्दुल्ला रखा। और जब सहाबा को इल्म हुआ तो सब ने कहा अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। और मदीना मुनव्वरा में इस बच्चे की खुशी में सारे लोग खुशी में शरीक हुए और सब खुश हुए, इसलिए कि यहूदियों ने यह बात मशहूर की हुई थी कि हमारी वजह से ये औलाद नरीना नहीं हो रही। हालाँकि यहाँ बोली मैं शाह इनासा वह यहाँ बोली मैं शाह ज़ुकूर, कोई किसी की औलाद को रोक नहीं सकता, अल्लाह जिसको चाहे औलाद नरीना दे, अल्लाह जिसको चाहे औलाद नरीना ना दे, सारी बेटियाँ दें। और आगे अल्लाह ने फरमाया वह जालू मैं शाह आकीमा, और मैं जिसे चाहूँ ना औलाद नरीना दूँ और ना दूसरी औलाद बेटियाँ दूँ, बांझ उसे कर दूँ, ये भी मेरे इख्तियार में, ये दुनिया के इख्तियार में नहीं है, ये किसी लोगों के इख्तियार में नहीं है कि फ़लाँ ने कुछ कर दिया होगा तो इसलिए औलाद नहीं हो रही, नहीं, ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के इख्तियार में। अल्लाह ने औलाद की नस्बत बराए रास्त अपनी तरफ की है कि मैं जिसे चाहूँ दूँ और मैं जिसे चाहूँ कुछ भी ना दूँ, जिसकी चाहे जोलियों को भर दूँ, अल्लाह ने इसकी नस्बत अपनी तरफ की है। इस सहाबी के दो बेटे हैं, एक का नाम अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और एक का नाम उरवा बिन ज़ुबैर, ये दोनों मशहूर सहाबा हैं, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर हज़रत उरवा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हुमा। अहादीस के अंदर इनके रावियों में नाम भी आता है, मशहूर सहाबा है ये। और याद रखिए हज़रत ज़ुबैर इब्ने अव्वाम रज़ी अल्लाहु अन्हु ये पहले सहाबी हैं, उन छः सहाबा में ये पहले सहाबी हैं इस्लाम के जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम के लिए तलवार उठाई। हाँ, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वे बदर से पहले एक सरिया रवाना किया, ग़ज़वा उसे कहते हैं जिसके अंदर हुज़ूर खुद शरीक हो, और सरिया उसे कहते हैं जिसमें हुज़ूर शरीक नहीं होता लेकिन हुज़ूर के मशवरे से वो जिहाद के लिए सहाबा रवाना होते हैं। तो ये सहाबी हुज़ूर के मशवरे से ग़ज़वे बदर से पहले रवाना हुए, और ये वाहिद सहाबी है कि जिन्होंने इस्लाम के लिए सबसे पहले जो तलवार उठाई वो इस सहाबी ने उठाई, हज़रत ज़ुबैर इब्ने अव्वाम रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु। और याद रखिए ग़ज़वे बदर में ये शरीक नहीं थे, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर के माली गनीमत में इन्हें हिस्सा भी दिया, और आपने फरमाया कि बदर के सहाबा जो सवाब में शरीक है उसका पूरा पूरा सवाब अल्लाह आपको भी अता करेगा, इसलिए कि ये भी एक मुहिम के अंदर थे तो उसका पूरा पूरा सवाब अल्लाह आपको भी अता करेगा। जब ये मुसलमान हुए तो इनके चचा इन पर बहुत ज़्यादा जुल्म करने लगे, लेकिन सहाबा तो सहाबा थे, एक दफ़ा मुसलमान होते थे तो उसके बाद अपनी ज़ुबान से पीछे नहीं हटते थे। ये पाँचवें नंबर पे इस्लाम लाने वाले सहाबी हैं।
छठे नंबर पे कौन मुसलमान हुआ? उनका नाम है तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु। ये भी आश्रे मुबशरा में शामिल है, 10 जन्नती सहाबा में शामिल है। और इनके इस्लाम लाने का वाकया भी अजीब है। ये ख़ुद फरमाते हैं कि मैं तिजारत के सफ़र के लिए शाम की तरफ निकला हुआ था तो रास्ते में बुसरा नाम की एक जगह पर पड़ाव डाला। एक है बसरा, मैंने पहले भी बताया वो इराक में है, एक है बुसरा। बुसरा ये अलग जगह है और बसरा ये अलग जगह है। कहा वहाँ पर पड़ाव डाला तो करीब में ही एक कनीसा, उस कनीसा से एक राहिब निकला और उसने इस पड़ाव में ऐलान किया कि बताओ तुम में से कोई मक्का से आने वाला कोई शख्स है, कोई ऐसा आदमी है जो मक्का से आया हूँ। कहा कि मैं खड़ा हुआ और मैंने कहा मक्का से मैं आया हूँ। उस राहिब ने मुझे बुलाया और बुलाने के बाद मुझसे कहा कि आप मक्का से आए हो और ये जो महीना है, ये महीना हमारी किताबों के अंदर ये बात लिखी हुई है कि इस महीने में मक्का में आखिरी नबी आ चुका है। इन्होंने कहा मुझे इस बारे में इल्म नहीं है। कहा कि तुम जाओ जब वापस तो उनके बारे में मालूमात लेना और उन पर ईमान लाना और उनके लोग उन्हें मक्का से निकालेंगे और एक ऐसी जगह पे भेजेंगे जो चटियल मैदान होगी, लेकिन तुम उन पर ईमान लाना और उनका साथ देना। ये वापस आए और जब मक्का पहुँचे तो इनके दोस्त हैं सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु, इन्होंने अपने दोस्त से ज़िक्र किया और चुके वो मुसलमान ला चुके थे तो सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु इन्हें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले आए, हाजिर हुए। उन्होंने पूछा आप क्या कहते हो? हुज़ूर ने अपनी दावत बयान कर दी कि मैं ये कहता हूँ अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, अल्लाह ने मुझे नबी बना के भेजा है। इन्होंने बातें सुनी और कहने लगे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। ये सहाबी तलहा, इनकी बड़ी खसूसियात हैं, ये बड़े सखी थे, इसलिए इनको तलहतुल जूद भी कहा जाता है, सखी बहुत थे। और इस सहाबी ने ग़ज़वे उहद वाले दिन, आप यूँ समझे कि मैदान जिस सहाबी ने लूटा, ग़ज़वे उहद वाले दिन जो सर फहरिस्त जिस सहाबी का नाम आता है वो हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु का नाम आता है। आपने फरमाया कि ग़ज़वे उहद वाला दिन तो हज़रत तलहा का दिन था। और कैसे जानिसार थे कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सवारी, दुश्मनों ने उन्हें घेरा और ये उस सवारी के चारों तरफ ये घूम के तीरंदाजी कर रहे थे, चारों तरफ कभी हाथों को भी तीरों से रोक रहे थे, इनका एक हाथ शल भी हो गया और ये हाथों से भी तीरों को रोकते थे कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के करीब कोई तीर ना आए। कभी इधर से आ रहे, कभी इधर से आ रहे, पूरे सवारी की तरफ दौड़ लगा रहे और आप अलैहिस्सलाम ऊपर से इस सहाबी को दुआएं देते जा रहे हैं, दुआएं देते जा रहे हैं, दुआएं देते जा रहे हैं। इस सहाबी के बारे में हुजूर ने एक दिन, हुजूर बैठे हुए थे, मजलिस लगी हुई थी, तो एक देहाती आया और उसने कहा कि कुरान में अल्लाह ने फरमाया फ़मिनहुम मन क़ज़ा नहबा, कि कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने वादों को पूरा करके दिखाया। ये कौन से लोग हैं? उस देहाती ने सवाल किया ये कौन से लोग हैं? हुजूर खामोश रहे। इतने में देखा थोड़ी देर बाद तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु तशरीफ़ ला रहे थे। आपने फरमाया वो साइल कहाँ है, वो सवाल करने वाला बंदा कहाँ है? वो खड़ा हुआ। आपने फरमाया कि आपने जो सवाल किया वो कौन है? तो ये जो आ रहा है तलहा, ये है फ़मिनहुम मन क़ज़ा नहबा, जिन्होंने अपने वादे को पूरा करके दिखाया। ये आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमज़ुल्फ भी थे। आप अलैहिस्सलाम की एक ज़ौजा थी हज़रत ज़ैनब बिनते जहश रज़ियल्लाहु अन्हा और उनकी बहन थी हमना बिनते जहश। ये हमना यह तलहा के निकाह में थी। आपको बल्कि एक अजीब बात बताऊं, ये अबू सुफियान का भी हमज़ुल्फ है। अबू सुफियान जो मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के वालिद हैं, ये सहाबी तलहा उनके भी हमज़ुल्फ हैं। अबू सुफियान की बेटी, अबू सुफियान की अहलिया का नाम हिंदा था और इनकी अहलिया का नाम उम्मे अबान था। और ये हिंदा और उम्मे अबान, ये उतबा जो पेश था हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ हर मास में, ये उतबा की बेटियाँ थीं। तो
तो हिंदा से शादी अबू सुफियान ने की और उम्मे अब्बान बड़ी समझदार खातून थी और बड़ी हसीन और जमील और ज़हीन खातून थी। मक्का के लोग उन्हें रिश्ते बेचते थे तो इनकार करती थी। लेकिन जब हज़रत तलहा रज़ी अल्लाहु अन्हु का रिश्ता आया तो उन्होंने कहा, मैंने छः बातों की बुनियाद पर इस शख्स के रिश्ते को कबूल किया। ये हम सब के लिए बड़ी खूबसूरत बातें हैं। छः बातों की बुनियाद पर क्या इस शख्स के रिश्ते को मैंने छः बातों की बुनियाद पर कबूल किया और मैं इनकार न कर सकी। आप में से कई अहबाब या तशरीफ़ फरमाए और कई हमारी माएँ बहनें भी इस बातों को सुन रही हैं, लेकिन ये बातें आप लोगों के लिए अहम हैं। क्या छः बातों की बुनियाद पर मैंने इस शख्स के रिश्ते को कबूल किया? कौन सी बातें? का पहली बात, मैंने इसके बारे में सुनी, जब ये घर में दाखिल होता है तो मुस्कुराते हुए दाखिल होता है, ये समझदार औरतों की बातें। कहा जब ये घर में दाखिल होता है मुस्कुराते हुए दाखिल होता है, ये नहीं है कि बाहर दोस्तों के अंदर तो मुस्कुरा रहे हैं, कहके लगा रहे हैं, और घर में दाखिल हो तो गुस्से की हालत में दाखिल हो, जैसे आजकल लोगों का हाल है। और घर के अंदर ज़ाहिर है, इंसान जब घर में इस हाल में दाखिल होगा तो आपके घर में तो सुकून ख़त्म हो जाएगा, बेबरकतियाँ और झगड़े खुद ब खुद शुरू हो जाएंगे। और दूसरी बात बताई, कहा जब ये घर से निकलता है तो मुस्कुराते हुए निकलता है। तीसरी बात फरमाए कि ये बड़ा सखी है, इससे कुछ मांगो तो ये दे देता है, बड़ा सखी है। और चौथी बात फरमाए कि आप इसके सामने खड़े रहें, खामोश खड़े रहें, कुछ भी मत मांगो, ये आपकी खामोशी को देखकर आपको दे देता है, यानी सखी है, उसकी सखावत की तारीफ की। और पांचवी बात फरमाई कि जब कोई नियामत इस शख्स को मिलती है तो ये अल्लाह का शुक्र अदा करता है। शुक्र अदा करना चाहिए इंसान को जब भी कोई नियामत मिले, अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र, हर आन हर घड़ी बंदा शुक्र अदा करे। और छठी बात इस शख्स के बारे में उन्होंने फरमाई कि जब कोई आजमाइश आती है तो ये हज़रत तलहा रज़ी अल्लाहु अन्हु के बारे में फरमाया कि उस आजमाइश में ये फिर सब्र करता है, और ये नहीं है कि उस आजमाइश के अंदर जो है वो बेसब्री वाले कलिमात कहता है, नहीं, बल्कि ये सहाबी सब्र करता है। तो तलहा रज़ी अल्लाहु अन्हु छठे नंबर के सहाबी हैं कि जो इस्लाम ले आए। सातवें नंबर के सहाबी हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु, जिनको आप यूं भी कहें कि फातह मिस्र भी कहा जाता है, मशहूर सहाबी हैं। इस सहाबी ने अपने इस्लाम का वाक़या यूं बयान किया, कहा कि मैंने ख्वाब देखा, और ख्वाब में मैंने देखा कि मक्का मुकर्रमा में पूरी तारीकी और अंधेरा फैला हुआ है, और चाँद आया और उस चाँद के टुकड़े हुए, और उस चाँद की तरफ मैंने देखा कि सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाहु अन्हु दौड़ लगा रहे हैं, और आपके साथ हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु भी उस चाँद के पीछे दौड़ रहे हैं। तो ये सिद्दीक़ अकबर के दोस्त थे। तो जब ये ख्वाब से बेदार हुए तो उन्होंने अपनी दोस्त से इस ख्वाब को बयान किया। दोस्त ने कहा कि आपने सच्चा ख्वाब देखा है, और मैं आपको ले चलता हूँ उस नबी के पास कि जिन्होंने नबूवत के ऐलान कर लिया है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले आए, और जब खिदमत में ले आए उन्होंने पूछा, आप क्या कहते हो? हुजूर ने उनके सामने दावत रखी, मैं ये बात कहता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, इबादत सिर्फ अल्लाह की होनी चाहिए। इन्होंने कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। ये मुसलमान हुए तो मुसलमान होने के बाद इनकी वालदा को पता चला, और वालदा ने कहा, मैं न खाना खाऊँगी न मैं कुछ पीऊँगी, और पूरा दिन धूप में बैठी रहूँगी जब तक ये अपने इस ईमान से दोबारा फिर नहीं जाता, मैं इसी तरह बैठी रहूँगी। मक्का की धूप, आप हजरात जो गए हैं पता होगा, इल्म होगा कि मक्का मुकर्रमा की धूप बड़ी सख्त होती है, चलचलाती हुई धूप होती है, जिस्म पे लगती है, आसान नहीं है उस धूप में बैठना। तो ये खातून पूरा दिन बैठी रही, और न उस दिन उसने कुछ खाया न पिया, अगले दिन भी बैठी रही। तो अगले दिन जब ये धूप ख़त्म हुई, घर की तरफ आई, तो ये खातून कमज़ोरी की वजह से गिर गई और बेटा घर के अंदर मौजूद था,
سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ قربان جاؤں بڑی عجیب بات کہیں کہ اماں جان آپ ایک دفعہ نہیں آپ 20 دفعہ یہ تحیہ کر لیں اور آپ اسی طرح بیٹھتی رہیں، آپ کے ذہن میں اگر یہ بات آئے کہ میں اپنے اس دعوے سے پھر جاؤں گا تو یہ آپ کی خام خیالی ہے، میں نے کلمہ پڑھ لیا ہے اور میں اس نبی کی نبوت کا اقرار کر چکا ہوں، میں اپنی باتوں سے پھرنے والا نہیں ہوں۔ یہ باتیں اس عورت پر لگیں اور وہ سمجھ گئیں کہ یہ میرا بیٹا اب دوبارہ نہیں آ سکتا، اور اس کے بعد انہوں نے اپنی یہ قسم توڑ دی، قسم کھائی تھی کہ میں اس وقت تک نہیں کھاؤں گی پیوں گی، انہوں نے اس کے بعد اپنی قسم توڑ دی۔ یہ سعد بن ابی وقاص یہ وہ صحابی ہیں جو اسلام کے پہلے تیر انداز ہیں، اور غزوہ احد کے موقع پر یہ تیر پھینکتے تھے اور حضور علیہ السلام اس صحابی کو کیا جملہ کہتے تھے، ارمی یا سعد فدا کا ابی و امی۔ صحابہ حضور سے کہتے تھے فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ، ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان ہو۔ یہ صحابی خود کہتے ہیں کہ مجھے حضور کی یہ بات اتنی اچھی لگی کہ حضور مجھ سے کہہ رہے ہیں اے سعد تیر پھینکتے رہو، میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہو۔ حضور نے کہا اس صحابی سے کہ تیر پھینکتے رہو، میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہو۔ حضور نے کسی سے کہا میرے باپ آپ پہ قربان، میری ماں آپ پہ قربان، لیکن اس صحابی سے حضور نے کہا فدا کا ابی و امی، میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہوں، آپ تیر پھینکتے رہو۔ اللہ نے اس صحابی کو بھی بلند مقام عطا کر دیا اور یہ بہت ہی بلند رتبے پہ پھر چلے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانساروں میں کیے تھے۔ اس کے بعد یہ تو چونکہ قریش کے لوگ تھے، ایک اور صحابی کا نام آتا ہے جو قریشی نہیں ہے، جو دوسرے قبیلے سے ہیں، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ۔ آپ اگر اس کا نام ابو ذر غفاری پڑھتے ہیں تو وہ غلط ہے، کیونکہ غفار اللہ کی صفت ہے، ان کا نام ہے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ بھی بڑے عجیب صحابی ہے، تمام صحابہ میں اس صحابی کا مقام الگ ہے، اس صحابی کے بارے میں آتا ہے کہ یہ اسلام سے پہلے ہی بت پرستی سے بیزار تھے اور بت پرستی سے بہت دور تھے، اور یہ اس طرح کی عبادت کرتے تھے کہ جیسا کہ اللہ کو یہ جانتے ہو اور جیسا کہ ان کو معلوم ہو کہ اللہ ایک ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، اس طرح کی یہ عبادات بھی کچھ نہ کچھ، چونکہ اس وقت تک نبی تو کوئی نہیں آیا تھا تو اپنے طور سے کچھ نہ کچھ یہ عبادت بھی کیا کرتے تھے۔ ان کو کسی نے خبر دی کہ مکہ میں اس طرح کے ایک نبی آیا ہے اور انہوں نے نبوت کا اعلان کیا ہے، تو انہوں نے اپنے بھائی کو، چونکہ مکہ سے دور رہتے تھے، اپنے بھائی کو انہوں نے انیس کو انہوں نے مکہ بھیجا۔ بھائی مکہ آئے، انہوں نے حالات کی خبر گیری کی تو لوگوں کے حالات سے پتہ چلا کہ وہ جو نبوت کا اقرار کرنے والا ہے بہت ہی خاموشی کے ساتھ ہیں، اور یہاں اگر لوگوں کو علم ہو تو لوگ جو ہیں وہ اس بندے کو بھی نہیں چھوڑتے جو اس بندے پر ایمان لے آئے۔ یہ بڑے پریشان ہوئے، واپس آ کر اپنے بھائی کو خبر دے دی۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بھائی سے کہا تم یہیں رکو، ابھی میں جاتا ہوں اور میں خود وہاں کے حالات معلوم کر کے آؤں گا۔ یہ آئے اور یہ چونکہ بیت اللہ تو آتے تھے باہر سے لوگ، تو یہ بیت اللہ کے ارد گرد اسی طرح صبح سے شام تک بیٹھے۔ جب رات ہونے لگی تو انہیں کوئی اس دن کچھ کوئی معلومات نہ ہوئی، نہ انہیں علم ہوا کہ کس نے نبوت کا اعلان کیا۔ جب رات ہونے لگی تو ایک شخص آیا اور انہوں نے ان سے کہا کہ لگتا ہے آپ مسافر ہو، اس زمانے میں تو چونکہ یہ ہوتا تھا مسافروں کو اپنے گھر لے جاتے تھے، تو آپ میرے ساتھ چلیے، آپ میرے مہمان ہیں اور آپ رات گزاریے، صبح پھر آ جائیے جس کام کے لیے آپ آئے ہیں۔ یہ جو شخص آیا، اس شخص نے ان سے اور کچھ بھی نہیں پوچھا، نہ انہوں نے کچھ کام میں کیوں آیا ہوں، ظاہر خاموشی کے ساتھ یہ کام ہو رہا تھا، تو چنانچہ یہ انہیں اپنے گھر لے گئے اور اچھی مہمان نوازی کی، اور صبح کے وقت یہ ابو ذر غفاری دوبارہ آئے، رات تک اسی طرح بیٹھے رہے، لیکن اس دن بھی دوسرے دن بھی خاطر خواہ کوئی ان کو معلومات نہ ملی۔ تو یہ شخص دوبارہ شام میں آیا اور ان سے کہا کہ لگتا ہے آپ کا کام نہیں ہوا، آپ آج بھی چلیے میرے گھر۔ اس دن بھی دوبارہ ان کی مہمان نوازی کی۔
ये तीसरे दिन भी इसी तरह बैठे रहे तो रात को वही शख्स दोबारा आया और कहा आप मेरे घर चलिए, खाना खाया। तो उस शख्स ने आज इनसे सवाल किया, कहा अगर आपको मुझ पर एतमाद हो तो मुझे बताइए आप किस काम के लिए आए हैं, अगर आप मुझ पर एतमाद कर सकते हैं तो बताइए। अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला ने फिर बता दिया कि मैंने सुना है कि कोई नबी आया है। ये जो शख्स था जो इनको ले जा रहा था यह सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। इन्होंने कहा आप परेशान मत हो, आप अच्छी जगह पे आए हैं और कल मैं आपको उनके मकाम पे ले जाऊंगा और हम इस तरह चलेंगे। ये आप इस्लाम के शुरू के हालात को ज़रा देखिए, कहा इस तरह चलेंगे कि मैं आगे होऊंगा और आप पीछे होंगे, और अगर किसी ने मुझसे पूछा भी तो मैं अपने जूते का तस्मा ठीक करूंगा कि गोया कि मैं आपको जानते ही नहीं हूं कि आप कौन हैं। हम इस तरह चलते चलते हुजूर की खिदमत में जाएंगे। चुनाचे अगले दिन इसी तरह चलते चलते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए, आपने उसी तरह दावत दी और इस सहाबी ने भी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह का। हुजूर ने इनसे कहा कि आप अभी अपने कबीले जाइए और इस बात को अभी अपने सीने के अंदर महफूज रखिए ताकि लोगों को फिल वक्त इल्म ना हो। लेकिन ये सहाबी बड़े अजीब थे, कहने लगे नहीं, मुझे अल्लाह ने इतनी बड़ी नेमत से नवाजा है, मैं इस नेमत को सारे लोगों को बताऊँगा कि आप अल्लाह के रसूल हैं। ये आए और मक्का में एक ऊँची जगह पर चढ़े और चढ़ते हुए कहने लगे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये अल्फाज कहने थे कि जिसके हाथ में जो कुछ था उन्होंने मारना शुरू कर दिया और मारते रहे मारते रहे। इतने में अब्बास रजी अल्लाह वो आए, वो भी मुसलमान नहीं हुए थे, उन्होंने इनको देखा तो पहचान गए कि हमारे तिजारती रास्ते में ये इनका काफिला आता है। तो लोगों से कहने लगे कि ये कबीला ग़फ़ार के हैं और आपने अगर इनको जान से मार दिया तो हमारा रास्ता बंद हो जाएगा, ये आप क्या कर रहे हो। उन्होंने उनकी जान बचाई और उसके बाद कुछ खिलाया पिलाया। ये सहाबी बड़े अजीब थे, अगले दिन दोबारा उन्होंने इस तरह सदा लगाई, दोबारा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह। दोबारा इनकी इसी तरह फिर पिटाई हुई और उसके बाद दोबारा अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस सहाबी की जान बचाई। उसके बाद ये फिर अपने कबीले तशरीफ़ ले गए। ये सहाबी फरमाते हैं कि हुज़ूर ने मुझे जाते वक्त दो बातों की नसीहत की और ये सहाबी उन दो बातों पर आखिर तक कायम रहे। इस सहाबी की मौत का भी बड़ा अजीब वाक़या है, वो कभी आपको बताऊंगा, बड़ा दर्दनाक वाक़या है। और ये सहाबी बाकी तमाम सहाबा से अलग थे। अगर कहीं खाना अगर किसी ने जमा किया होता अगले दिन के लिए तो ये कहते हैं आपको अल्लाह पे यकीन नहीं है कि अगले दिन अल्लाह आपको खिलाएगा, इस बात को बुरा समझते थे कि आपको अल्लाह पे कोई तवक्कुल नहीं है, आपने खाना अगले दिन के लिए रखा है, अल्लाह जो इतनी मखलूकात को खिलाता है तो अल्लाह अगले दिन भी तुम्हें खिलाएगा, तो तुम्हें अल्लाह पर इतना तवक्कुल नहीं है। यानी इस सहाबी का ये जहन था। ये फरमाते हैं हुजूर ने मुझे दो बातों की नसीहत की। पहली बात, हुजूर ने मुझे ये बात इरशाद फरमाई कि अल्लाह के मामले में किसी मलामत करने वाले के मलामत को किसी मलामत करने वाले की मलामत पे परेशान मत होना। अल्लाह के मामले में किसी के मलामत के बारे में परेशान मत होना, वो करते रहे। और दूसरी बात, उन्होंने ये बात इरशाद फरमाई कि अल्लाह के मामले में किसी मलामत करने वाले की मलामत मत करना अल्लाह के मामले में। और दूसरी बात फरमाएं कुलिल हक वलौ काना मुर्रा, हमेशा सच्ची बात किया करो अगरचे कड़वी लगे, हमेशा। और ये इस पर कायम रहे आखिर तक ये कायम रहे, हमेशा सच्ची बात किया करते थे अगरचे सामने वाले को जो है वो कड़वी लगती, लेकिन इस पर ये आखिर तक कायम रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन इरशाद फरमाया ये आसमान जिन चीज़ों पर तला हुआ है
ये ज़मीन जिन चीज़ों पर तलू हुई है, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया इन तमाम चीज़ों में अफजल तरीन शख्स है वो अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। ये नबी अलैहिस्सलाम के पसंदीदा लोगों में से थे। उसके बाद नंबर आता है अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अब्दुल्ला बिन मसूद, ये भी मशहूर सहाबी है और ये उन चार सहाबा में से हैं जिनके बारे में हुज़ूर ने फरमाया कि खुदिल कुरान मिन अरबा, कुरान मजीद चार लोगों से सीखो, उसमें से एक का नाम अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाहु अन्हु का आता है। इनके तफसीरी अक़वाल मशहूर हैं, जैसे अब्दुल्ला बिन अब्बास के मशहूर हैं और इनकी इसी तरह लोगों ने इनके नाम से तफसीर भी बनाई हुई है। तफसीर इब्ने मसूद, तफसीर अब्दुल्ला इब्ने अब्बास मौजूद है। चूँकि इनके अक़वाल तफसीर के हवाले से मुस्तनद अक़वाल है, मजबूत अक़वाल है, इनके इस्लाम लाने का वाकया भी बड़ा अजीब है। याद भी ये भी याद रखिए कि ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम के खादिम ख़ास थे। कैसे खादिम थे कि आपकी मिसवाक और आपके नालें ये इस सहाबी के पास हुआ करते थे। आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि मिसवाक की ज़रूरत भी किसी वक्त पड़ सकती है और जूतों की ज़रूरत भी किसी वक्त पड़ सकती है, तो ये कितने करीबी होंगे। इनको साहिब सिवाक व नालैन कहा जाता है। ये हुज़ूर के इतने करीब थे कि आपके मिसवाक इनके पास हुआ करती थी, आपके नालैन मुबारक इनके पास हुआ करते थे और वज़ू के लिए जो पानी वगैरह जमा किया जाता था ये भी इस सहाबी के पास वो पानी और वो लोटा हुआ करता था। ये उक्बा बिन अबी मुईद, ये जो इस्लाम का सबसे बड़ा और हुज़ूर अलैहिस्सलाम का मुखालिफ था, हुज़ूर अलैहिस्सलाम का पड़ोसी भी था, अबू लहब के बाद अगर कहा जाए कि सबसे बड़ा मुखालिफ कौन था तो वो ये शख्स था, उक्बा बिन अबी मुईद। ये इनका ग़ुलाम था और ये बकरियां चराते थे। ज़ाहिर है बकरियां शहर से थोड़ा दूर जहां चराई जाती है, तो एक दिन बकरियां चरा रहे थे तो देखा इतने में सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत सैयदना और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों हज़रात तशरीफ़ ला रहे। हुज़ूर ने इनसे, सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने इनसे कहा कि आप हमें इन बकरियों में किसी का दूध निकाल के पिला दीजिए, हमें प्यास लगी है, भूख लगी है। इन्होंने कहा मैं मालिक नहीं हूँ, मैं ग़ुलाम हूँ, लिहाजा मेरे पास ये इख्तियार नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इससे कहो इन बकरियों में ऐसी बकरी हमें पेश करें कि जो बिल्कुल लागर हो और जो दूध नहीं देती हो और जिसका कोई बच्चा भी ना हो, ऐसी बकरी हमें पेश करके दो। इन्होंने कहा ये बकरी है, वो ले आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके थनों पर अपने मुबारक हाथों को फेरा और जैसे हाथ फेरना था कि उसके थन दूध से भर गए और इन्होंने दूध निकालना शुरू कर दिया। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उसे नोश फरमाया। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने नोश फरमाया। ये सहाबी कहते हैं मैंने भी नोश फरमाया। और फिर उसके बाद हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जब हम सब ने खूब दूध नोश फरमाया तो आपने दोबारा उसके थनों पे हाथ रखा और दोबारा वो उसी तरह सिकुड़ गई जैसी हालत पे थी, उस हालत पे चली गई। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाहु अन्हु वो फरमाते हैं कि जब मैंने ये मंज़र देखा तो मैंने उसके बाद इनसे कहा कि आप कौन हैं। उन्होंने अपनी बात बयान की और वहीं पर मैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह ये मैंने वहीं पढ़ा और मैंने हुज़ूर से कहा अल्लिमनी, मुझे भी कुछ सिखलाइए कुछ दीन के बारे में। आपने फरमाया बारकल्लाहु फीका फइन्नका गुलामुन मुअल्लम, आपको अल्लाह बरकतें दें, आप तो खुद पढ़े हुए गुलाम हो, आप तो खुद पढ़े हुए गुलाम हो। और याद रखिए हुज़ूर अलैहिस्सलाम तहज्जुद में चंद लोगों के लिए दुआ मांगा करते थे, वैसे तो सारी उम्मत के लिए मांगते थे लेकिन चार किस्म के अब्दुल्ला नाम के लोग थे उनके लिए आप खूब दुआ मांगते थे। तीन थे उसमें से अब्दुल्ला बिन मसूद, अब्दुल्ला बिन उमर और अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला, बल्कि चार थे और छोटे नंबर पे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला इनके लिए खूब दुआ मांगा करते थे। तो उसमें से एक अब्दुल्ला बिन मसूद भी थे जिनके लिए आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद में दुआएं मांगा करते थे। ये इमामुल फुकहा बने, फुकहा फ़कीह बने, बहुत बड़े फ़कीह बने। इनकी टांगें बड़ी पतली थी, कमज़ोर थे,
टांगे इनकी बड़ी पतली थी, तो एक दिन चंद सहाबा बैठे हुए थे और यूं इनकी जो टांग थी वो नज़र आ रही थी, तो बाकी कुछ सहाबा हंसे कि इतनी पतली पतली टांगे हैं, इतने कमज़ोर जिस्म के हैं। जब वो हंसे तो नबी अलैहिस्सलाम ने हंसने की वजह पूछी, सहाबा ने बयान कर दी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बातें सुनी तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हें इनकी पतली पतली टांगों को देखकर हंसी आ रही है, अल्लाह की कसम इनकी पतली टांगें कल क़ियामत के दिन मीज़ान में सबसे ज़्यादा भारी होगी। मीज़ान में, तराजू में ये पतली टांगें सबसे ज़्यादा भारी होंगी। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर इस सहाबी को भी जन्नत की बशारत दी, एक मौके पर इस सहाबी को भी आपने जन्नत की बशारत दी। हम जिनके मसलक में नमाज़ पढ़ते हैं, इमाम आज़म अबू हनीफा रहिमहुल्लाह, उनके शागिर्द थे अलकमा, उनके शागिर्द थे अलकमा, ये अलकमा ये उस्ताद है इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह के, अलकमा ये उस्ताद है किन के, इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह के। तो इमाम आज़म अबू हनीफा रहिमहुल्लाह एक वास्ते से अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के गोया के क्या बने, शागिर बने। ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहनाफ पर अल्लाह ने कितना फ़ज़्ल व करम किया कि इतनी करीबी नस्बत आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारे अहनाफ की बन जाया करती है। इंशाअल्लाह अगले दर्स में फिर अगली बातों को बयान किया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अमल की तौफीक अता फ़रमाए। Allahu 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 La ilaha illallah لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا معبود إلا الله لا مسجود إلا الله لا مقصود إلا الله لا مطلوب إلا الله لا إله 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 إلا الله حرف ولا نام تيرا कुन फयकून है काम तेरा जिक्र है सुबह शाम तेरा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله اللهم لك الحمد كما أنت وصل على محمد كما أنت وافعل بنا ما أنت إنك أهل التقوى وأهل المغفرة إله العالمين هم سبقا بيتنا صلى الله عليه قبول فرما حضور علیہم السلام کی سیرت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما آپ علیہم السلام کی سچی محبت نصیب فرما صحابہ اکرام کی اقتداء ہمیں نصیب فرما ان کے نقش قدم پہ چلنے والا بنا ان کی محبت ہمیں نصیب فرما ہماری مائیں بہنیں جو یہاں تشریف فرما ہے اور جو گھروں میں ہیں ان سب کو صحابیات امہات المومنین کی نقش قدم پہ چلنے والا بنا ان کی زندگیوں پر عمل کرنے والا بنا ہمارے گھروں کو آباد فرما ہمارے گھروں کو خوشیاں دینی اور دنیاوی خوشیوں سے مزین فرما بے سکونی کو ختم فرما جھگڑوں کو ختم فرما بے برکتیوں کو ختم فرما سکون والی زندگی نصیب فرما سکون والا خانہ ہمیں نصیب فرما الہ العالمین گھروں میں بچیاں جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما ان گھروں میں اپنی دینی اور دنیاوی خوشیاں نازل فرما ہم سب کے گھروں میں اتحاد اور اتفاق نصیب فرما ناچاقیوں سے ہماری حفاظت فرما حضور کی سیرت کو اپنے گھروں کے اندر لاگو کرنے والا بنا حضور کی سیرت جس محبت کے ساتھ یہ مائیں بہنیں تشریف فرمائیں اور ہر اتوار کو آتی ہیں الہ العالمین ان کی آنے کو قبول فرما اور اس محبت کے بدلے انہیں حرمین شریفین کی مقبول حاضری نصیب فرما ہم سب کو اپنے گھروں کی حاضری نصیب فرما بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما جن کی اولادیں نہیں ان کی جھولیوں کو اولادوں کی خوشیوں سے بھر دیں انہیں بھی اولادوں کی خوشیاں نصیب فرما جن کے رشتے نہیں ہو رہے ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما ان کے لیے الہ العالمین نیک اور اچھے جوڑوں کا انتخاب فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين